Good morning, students. In 10th class physics, I'm going to take today the topic electric energy and electric power. Beta, till we have studied about the resistances, Ohm's law. We have studied that when we connect the resistances in series end to end, the resultant will come just by the sum, and parallel. The resultant reciprocal will come by the sum of individual. So these things we have studied. Now we will enter into the topic domestic circuit. ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਟ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਐਂਟਰ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੇਸਿਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ ਸਮਝਣ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟਸ ਨੇ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨੇਸ਼ਨ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਐਨਰਜੀ ਔਰ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਪਾਵਰ ਐਨਰਜੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਔਰ ਪਾਵਰ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ 9th ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸਮਝ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਕਿ ਐਨਰਜੀ ਔਰ ਪਾਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦੋ ਬੱਚੇ ਨੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਐਨਰਜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਪਰ ਇਹਦੀ ਪਾਵਰ ਲੈਸ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦੀ ਐਨਰਜੀ ਲੈਸ ਹੈ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਕੋਲ ਐਨਰਜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ ਇੱਕ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਘੱਟ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਐਨਰਜੀ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਐਨਰਜੀ ਔਰ ਪਾਵਰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਹਿਣ ਦਾ ਹੁਣ ਦੋ ਬੱਚੇ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਛੋਟਾ ਦੇਹਾ ਉਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੁੱਕਸ ਚੱਕਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ 1000 ਬੁੱਕਸ ਰੱਖੀ ਹੈ ਔਰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾ ਕੇ ਉਹ 20ਵੇਂ ਕਮਰੇ 'ਚ ਰੱਖਿਆ ਠੀਕ ਤਾਂ ਉਹ ਬੱਚਾ ਕੀ ਕਰੇਗਾ ਦੋ ਬੁੱਕਸ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਦੋ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਦੋ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਔਰ ਰੱਖ ਕੇ ਆਇਆ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 1000 ਬੁੱਕਸ ਰੱਖ ਲਈ ਔਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸਰ ਹੋਰ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਦਿਓ ਥੱਕਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਨਰਜੀ ਹੈ ਬੱਚੇ 'ਚ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦੂਜੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਵੀ 1000 ਬੁੱਕਸ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਉਹ 500 ਬੁੱਕਸ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਥੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ 500 ਬੁੱਕਸ ਦੋ ਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪਾਵਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਤਾਕਤ ਤਾਂ ਪਾਵਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੰਮ ਕਿਤਨੀ ਜਲਦੀ ਕੋਈ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਤਨੀ ਜਲਦੀ ਉਹ ਕਰੇਗਾ ਉਹਦੀ ਪਾਵਰ ਉਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਚਲੋ ਦੌੜ ਲਗਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨੇ ਦੌੜ ਲਗਾਈ ਹੌਲੇ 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 ਚੱਲਦਾ ਗਿਆ ਔਰ ਇਹ 100 ਚੱਕਰ ਲਾ ਹੌਲੇ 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 ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਵੀ ਲਾ ਇਹਨੂੰ ਫਟਾਫਟ ਲਗਾ ਫਟਾਫਟ ਲਗਾ ਫਟਾਫਟ ਲਗਾ ਫਟਾਫਟ ਲਗਾ 10 ਚੱਕਰ ਲਗਾ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਇਹਦਾ ਅਲੱਗ 21 ਚੱਕਰ ਲੱਗਿਆ ਤੇ 10 ਲੱਗ ਗਏ ਪਰ ਇਹ ਬਹਿ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਪਾਵਰ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਪਰ ਐਨਰਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬੇਟਾ ਠੀਕ ਹੈ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਬੇਟਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਪਾਵਰ ਦਾ ਔਰ ਐਨਰਜੀ ਦਾ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਫਿਲਹਾਲ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਐਨਰਜੀ ਤੇ ਐਂਟਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਐਨਰਜੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਐਨਰਜੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਵਰਕ ਐਨਰਜੀ ਦਾ ਦੂਜਾ ਨਾਮ ਵਰਕ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਮਸ਼ੀਨ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਉਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਨਰਜੀ ਹੈ ਚਲੋ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਪਿਕਚਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸੈੱਲ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਰਜਿਸਟਰ ਲਗਾਇਆ ਇਹ ਵੀ ਵੋਲਟੇਜ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਹ ਆਰ ਰਜਿਸਟਰ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਕਰੰਟ ਹੈ ਕਿਉਂ ਆਈ ਕਰੰਟ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਉਂ ਚਾਰਜ ਟੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਲੋ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਮਝੋ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਕੁਛ ਵੀ ਚਾਰਜ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਟੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਲੋ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਰਜਿਸਟਰ ਨੂੰ 20 ਵੋਲਟੇਜ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਦਿੰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਆਉਂਦੀ ਹੈ B ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ W ਓਵਰ Q ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹੀ ਨਾ ਤੁਸੀਂ W ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਨਟੂ ਚਾਰਜ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਡਿਫਰੈਂਸ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ
प्रेशर किन्नी दित्ती असी बी दित्ती, चार्ज किन्ना मूव किया क्यों तो ए वर्क हो। मतलब क्या है, अगर असी कही कि एक सैल बी वोल्ट वाला एक आर रजिस्टर के नाल लगे क्यू चार्ज उदे वो फ्लो करवा रहा तो वह कितना काम कर रहा सैल, देखो काम कौन कर रहा सैल, थकेगा ये डेड डे होता थोड़ी देर बाद होता ना डेड, ये थकिया ठीक है इतना ही नहीं काम किया ठीक है। हूँ तुम तो एक फार्मूला पता है करंट जो होंगे वो क्यू ओवर टी होंगे, तो क्यू कि बन गया आई टी, इतनी पुट कर लो डबल्यू इज इक्वल टू वी आई टी ठीक। सानू पता है कि वर्क जितना ए कर रहा एक्चुअल दे विच ए दी एनर्जी ही है इलेक्ट्रिक एनर्जी, वर्क इज इक्वल टू इलेक्ट्रिक एनर्जी, सो इस वर्क नु असी एनर्जी दे रूप च लिख सकते हैं वी आई टी। देखो ये तुहाडे कोल फार्मूला आ गया इलेक्ट्रिक एनर्जी का, इलेक्ट्रिक एनर्जी इन दिस सर्किट इज इक्वल टू वी आई टी ठीक। ओमला कहना वी इज इक्वल टू आई आर, इतने रखोगे तो की बनेगा आई आर इंटू आई टी, मतलब आई स्केयर आर टी बन गया, आई की वैल्यू बी ओवर आर भी इस फार्मूले से रखी जा सकती है, आई इज इक्वल टू बी ओवर आर, तो इतने बी ओवर आर लिखते कि बनेगा बी स्केयर ओवर आर। एक तीन फार्मूलेज ने थ्री फार्मूलेज जो असं यूज करने हैं, इलेक्ट्रिक एनर्जी इज इक्वल टू वी आई टी, बी सर्किट में जो पोटेंशियल है आई करंट सर्किट में जो करंट है टी कितने टाइम लिए फ्लो होया है, आई करंट आर रेजिस्टेंस टी टाइम, बी वोल्टेज आर रेजिस्टेंस टी टाइम, जो जो पैरामीटर दिए होंगे उसके अनुसार तो चलो एसआई यूनिट वही है जूल कैपिटल जेना असी लिखा ठीक। आगे चलते हैं पावर, पावर किसी भी इलेक्ट्रिक एप्लीएंस की या किसी भी बंदे की किसी मशीन की होती है जो वो काम एक सेकेंड दे विच करता है ना, डेफिनेशन से कहिए पावर इज द रेट ऑफ डूइंग वर्क, रेट ऑफ डूइंग वर्क जितने फास्ट जितने रेट नाल करेगा उतनी थोड़ी पावर आ जाएगी, या आप कहिए वर्क डन पर टाइम और वर्क डन पर यूनिट टाइम, इसमें उसी पावर का पावर इज वर्क ओवर टाइम, वर्क पर यूनिट टाइम अपने आप बन गया ठीक है, समझा रहे बेटा इन्ना का। जो एसआई यूनिट आएगा वो है वाट ठीक है, कैपिटल डब्ल्यू नाल लिखांगे, अगर वन वाट की कोई डेफिनेशन पूछता है तो असी वर्क एसआई यूनिट एम ए लिखांगे। देखो अपने आप डेफिनेशन कहती है वन वॉट इज द पावर इफ वन जूल एनर्जी इज कंज्यूम्ड इन वन सेकेंड, एनर्जी इज कंज्यूम्ड इन वन सेकेंड। देखो दो तरीके ने बोलने दे कि एक जूल काम किया एक सेकेंड च या एक जूल एनर्जी खर्च की एक सेकेंड ठीक है, वो तो पावर बन जाएगी, समझा रहे बेटा, मतलब एक वाट असी जूल पर सेकेंड भी लिख सकते हैं। अच्छा हम डेरिवेशन करिए पावर का फार्मूला समझ ठीक है, डेरिवेशन सिंपल जहा तरीका है सेम इतने चलो तुम कि जो पावर होती है वो रेट ऑफ डूइंग वर्क होता है ना, मतलब पावर इज वर्क ओवर टाइम, वर्क हमने असी लिख चुके हैं कि वर्क जो होता है वो होता है वी आई टी ओवर टी, मतलब ये थोड़ा पहला फॉर्मूला बन गया। अगर वी की जगह आई आर लिखोगे तो आई स्केयर आर, आई की जगह वी ओवर आर लिखोगे तो ए, ये तीन फार्मूले पावर के ने जो जो पैरामीटर सानू दिते होंगे उसके अनुसार असी यूज कर लेंगे, मतलब बी और आई वोल्टेज और करंट देता है सर्किट का तो असी नू यूज करांगे, आई और आर देता था ए करांगे, बी और आर देता था ए करांगे राइट। एक बार फिर फटाफट देख लो रिवाइंड कर लो अपनी इसको, मैं थोड़ा अगे चलूंगा बेटा ठीक है। हूँ जो पावर है उदे जो यूनिट्स ने वो एक तो हो गया वाट, एक किलो वाट है ना, मतलब 1000 वाट, समझा गया।
पावर रहे हैं। एक एनर्जी जो है एनर्जी उदा कमर्शियल यूनिट, कमर्शियल का मतलब होता कि जो असं घर यूज करते हैं, कहते हैं भी एक यूनिट खर्च हो गया, दो यूनिट खर्च हो गए, है ना, तो पैसे बह जाते 8-8.5 रुपये। वो किमें कमर्शियल यूनिट है 1 kWh ऑफ एनर्जी, ध्यान रखना एनर्जी का कमर्शियल यूनिट 1 kWh। देखो किलो का मतलब होता है 1000, वाट का मतलब होता है जूल सेकेंड, हावर का मतलब 60 मिनट एक हावर के विच, और एक सेकेंड के विच एक मिनट के विच 60 सेकेंड, है ना, 1 hour 60 minutes, 1 minute के विच 60 seconds, इस तरह बन गया, राइट। सेकेंड ने सेकेंड को कट लिया, और अगर असी इन्हों मल्टीप्लाई करांगे 3.6×10⁶ जूल बन गया। मतलब ये कहता कि अगर तुम कोई कहता है कि तुसी एक यूनिट बिजली खर्च कर रही है ना, तो तुसी इतने जूल एनर्जी एक्चुअल खर्च की थी, ठीक है बेटा, इन्नी गल समझा रही है। एक होर होंगे हॉर्स पावर 746 वॉट, इस बारे असं बाद गल करांगे। तुहाडी जो सबसे पहले की हुआ बेटा कि चलो करी लेंदे ने, सबसे पहले जो एक मोटर बनी उसकी पावर देखिए भी किन्नी उसकी पावर है, देखिए घोड़े की बराबर हॉर्स की पावर बराबर है ना, 746 वॉट, तो उन्होंने 1 horsepower बोलिया हॉर्स की पावर, ठीक है। तुम बोलते ना कि साढ़े को एक का टुल्लू पंप है, दो का टुल्लू पंप है ना, तीन की मोटर है, तो तीन का मतलब कहना 3 horsepower, समझ रहे हो, 3 horsepower की मोटर है, इतने वाट है, ओके, इन्नी गल समझ आ रही है बेटा। सो दिस इज ऑल अबाउट, हूँ देखो तुम बेटा कि मैं थोड़ा अगे चलूंगा, तुम रिमाइंड कर सकते हो अगर तुम बेटा इन दोबारा समझना है कि चीज़ ने कही है। और किसी जिम्मे न्यूमेरिकल और नोट्स के लिए बेटा 60 watt 220 volt, हमेशा तो जब तुम बल्ब खरीदोगे ना तो बेटा उस बल्ब के उपर यह चीज़ लिखी होंगी है 60 watt 220 volt, दोनों चीज़ें लिखी हुई। यह मतलब की होया, मतलब यह होया कि वह बल्ब 60 watt का है 220 volt। अगर तो बॉड चेंज हो जाती है ना, सॉरी बोल्ट चेंज हो जाती है, तो थोड़ी जो वॉट है वह भी चेंज हो जाएगी। मैं एक बार फिर रिपीट कर दा, जो पावर है ना वो पावर फिक्स नहीं है बल्ब की, वो एक्चुअली 60 watt का 220 volt पे। अगली वीडियो तुम्हें समझाऊंगा ये बारे में न्यूमेरिकल करांगे। 60 watt का 220 volt पे है, अगर ये बोल्ट चेंज हो जाएंगे तो पावर भी चेंज हो जाएगी। फिलहाल इसका मतलब यह है कि 60 watt और 220 volt पे काम कर रहा है, इसका मतलब यार वो 60 joule एनर्जी 220 volt पे एक सेकेंड च खर्च करता है, उसकी ये मतलब है कि वो मतलब 60 joule एनर्जी एक सेकेंड च खर्च कर रहा अगर 220 volt पे वो असी लगाया, राइट। सेकेंड मेडिकल्स मैं थोड़े नाल डिस्कस करना चाहता, एक बल्ब है यही 60 watt का 220 volt, और एक बल्ब है 100 watt का 220 volt। कहते इन रजिस्टेंस फाइंड आउट करो कि ज्यादा कि घट, ठीक है। रजिस्टेंस के लिए पावर के फार्मूले ने साढ़े को बी आई, बी स्केयर ओवर आर, आई स्केयर आर, ठीक है बेटा। देखो पावर पता, बोल्ट पता, आर पता करना है, पावर पता, बोल्ट पता, आर पता करना, ए वाला फार्मूला लगेगा। देखो लगाइए पहले केस के बीच, फर्स्ट केस के बीच पावर इज बी स्केयर, पावर देती है इनफैक्ट 60, बी स्केयर 220 एंड आर फाइंड आउट करनी, आर नो इधर लाइए 60 और 220 इनटू 220 ओवर 60, इसने इसको कर लिया 3 and 1 मल्टीप्लाई कर लिया, दिस इज ठीक है 3 है दिस, ठीक। सेकंड केस देखो कि रेजिस्टेंस फाइंड आउट करनी है, ये 1 वोल्ट है, ये 2 वोल्ट है, 220 सेम वोल्टेज है, 100 वाट का बल्ब है, ठीक, 220 220 ओवर 100, टू जीरोस
ਲਿਆ ਇਤਨੇ ਓਮ ਬਣੇ ਕਿਹਦੀ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਘੱਟ ਹੈ ਇਹਦੀ ਆਰ ਇੱਥੇ ਲੈਸ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੀ ਮੋਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਜੋ ਬੱਲਬ ਘੱਟ ਕਰੰਟ ਖਰਚ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਦੀ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਕਰੰਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਰਚ ਕਰ ਰਿਹਾ 100 ਵਾਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਆ ਹੈ ਬੇਟਾ ਬਹੁਤ ਲਾਈਟ ਦੇਗਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਜਲੀ ਖਰਚ ਕਰੇਗਾ ਉਹਦੀ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਘੱਟ ਹੈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਮਝਣੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਕਿ ਬੱਲਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਟ ਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾਟ ਦੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ 'ਚ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਘੱਟ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਘੱਟ ਲੱਗ ਕੇ ਹੀ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਕਰੰਟ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਰਚ ਕਰੇਗਾ ਉਮਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਆਈ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਵੀ ਓਵਰ ਆਰ ਆਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਰ ਲੈਸ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ 100 ਵਾਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਰੰਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਰਚ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਘੱਟ ਹੋਏਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਟੇਬਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਸ ਟੇਬਲ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਉਸ ਟੇਬਲ 'ਚ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬੇਟਾ ਕਿ ਬੱਲਬ ਫੈਨ ਟੀ ਵੀ ਅਗਰ 220 ਵੋਲਟ ਸਾਰੇ ਲੱਗੇ ਹੋਣ ਤਾਂ ਕਿੰਨਾ ਕਿੰਨਾ ਕਰੰਟ ਉਹ ਖਰਚ ਕਰਨਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਓਕੇ ਬੇਟਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ